गुलमोहर के जंगल में मधु अपने दो बच्चों और पति के साथ खुशी खुशी रहा करती थी। मधु की एक बहन थी कविता। वो बहुत घमंडी थी। और पीछे हटो, कितना गंदा फेस कर रखा है तुमने मिट्टी में। कितने गंदे घर में कैसे रह लेते हो तुम लोग। कविता जब भी मधु के घर आती वो मधु को नीचा कर कर चली जाती है। मधु अपने छोटे से घर में बहुत खुशी के साथ रहती है। कविता को ये बात बहुत बुरी लगती है कि मधु को उसकी बातों का बिल्कुल बुरा नहीं लगता। मधु कविता की बातों का कोई जवाब नहीं देती, हर बार की तरह हंसकर टाल देती है। कविता अपने घर आ जाती है। कविता का घर बहुत बड़ा था। उसका पति विदेश में काम किया करता था। कविता के कोई बच्चे नहीं थे। कविता घर में अकेली रहा करती थी। दीदी इतनी खुश कैसे रहती है? उनका तो इतना छोटा सा घर है पर वो इतनी खुश कैसे रहती है? ना दीदी के पास बड़ा घर है और ना ही पैसा है। दीदी खुश कहाँ रह सकती है? खुश तो मैं हूँ, मेरे पास सब कुछ है। ऐसा करती हूँ, मैं कल को दीदी को घर बुलाती हूँ। जब मेरे घर को देखेंगे तब देखूंगी उनकी खुशी कैसी खुशी। कविता मधु को अपने घर ले आती है। कविता मधु से बोलती है, दीदी आप उस छोटे से घर में कैसे रह लेती हो? वो मिट्टी का घर, उसमें आप चूल्हे पर रोटी बनाती हो। मेरा घर देखो, यहाँ पर एसी भी है, पंखा भी है, बड़ा घर भी है और गैस चूल्हा भी है। मेरे पास सब सुविधा है। आपके पास तो कुछ भी नहीं है। मेरी बात मानो, आप जीजा जी को छोड़कर मेरे पास रहो। अपने बच्चों को ले आओ, हम सब साथ मिलकर रहेंगे। मधु बोलती है, ऐसी बात नहीं है। हमारे पास जिंदगी की सारी खुशियाँ हैं। हम भले से गरीब हैं लेकिन हमारे पास सब कुछ है। कुछ खुशियाँ पैसों से नहीं खरीदी जाती। मेरे पास मेरा पति, मेरे बच्चे हैं। मैं उनके साथ बहुत खुश रहती हूँ उस छोटे से घर में। तुमने आज बोल दी ये बात, अब कभी मत बोलना। मधु के जाने के बाद कविता उदास हो जाती है। दीदी ने सही कहा है, उनके पास असली खुशी है। उनके पास पूरा परिवार है। मेरे पास तो कुछ भी नहीं। मेरे पास बस ये बड़ा घर है और कुछ नहीं। ना मेरे पास मेरे बच्चे हैं, ना पति है। मेरे तो कोई सुनता भी नहीं। कविता को अपनी गलतियों का एहसास हो रहा था। कविता बहुत रो रही थी। असली गरीब तो मैं हूँ। दीदी तो बहुत अमीर है, उनके पास पूरा परिवार है। कविता मधु के पास आती है। मधु से कविता माफी मांगने लगती है। दीदी मुझे माफ कर दो। मैं जान गई हूँ असली खुशी कहाँ होती है। दीदी मैंने आपको बहुत नीचा समझा, मुझे माफ कर दो। मधु कविता को माफ कर कर उसको गले लगा लेती है। कविता मैं तुमसे खफा थी ही नहीं। तुम्हें अपनी गलती समझ आ गई, यही बहुत है।